हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग। मेरे पास आज एक है वोल्kswagen का पोलो। इसका जो प्रॉब्लम है, फ्रंट लेफ्ट का जो इसका पावर विंडो है, पावर विंडो में बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है, देख सकते हैं। तो ये नया एबनॉर्मल नॉइज़ आ रहा है, ये आना नहीं चाहिए। बट राइट का देखिए, राइट का प्रॉपर ओके है, राइट का बराबर से काम कर रहा है। और लेफ्ट में बहुत ज़्यादा नॉइज़ आ रहा है। तो इसका भी करते हैं रिसॉल्व। कैसे करेंगे, एक पेचकस लेंगे। पेचकस देखें, इसका स्क्रू ओपन करेंगे। इधर में स्क्रू अंदर में आएगा, स्क्रू और नीचे आएगा, इधर में स्क्रू आएगा, देख सकते हैं। तो अभी दोनों स्क्रू निकालेंगे। हमारा डोर पैड रिमूव हो चुका है। तो इसका स्क्रू ये वाला एक बोल्ट आएगा, नीचे एक बोल्ट आएगा और 3 मोटर का, पावर विंडो मोटर का। इसको पहले लुब्रिकेट करके देखेंगे बाहर से, अगर नहीं होता तो अंदर फिर खोलेंगे इसको। भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। इधर में भी चैनल है, बट हम लोग ऑयल डाल के इसको प्रॉपरली कर दिया, फिर भी इसमें नॉइज़ आ रहा है, देख सकते हैं। पूरा ग्लास निकल गया है, ग्लास निकल गया। अभी इसका रेगुलेटर खोलेंगे पूरा। रेगुलेटर खोल के पहले मोटर को आउट करेंगे, फिर रेगुलेटर खोल कर लुब्रिकेट करेंगे। खोल दिया है, अभी इसको धीरे धीरे अंदर से इसको में रोलर लगा है, देख सकते हैं। 4 रोलर है, तो रोलर में नॉइज़ आ रहा है, इसको भी खोलते प्रॉपरली इसको लुब्रिकेट करेंगे, हम क्लीनिंग करेंगे, फिर देखेंगे नॉइज़ आ रहा है। तो इधर भी है, देख सकते हैं। जो ये रोलर है इसमें ज़्यादा जाम लगा है, इसको पहले प्रॉपरली क्लीनिंग करेंगे। हो चुका है, देख सकते हैं। तो अभी कोई नॉइज़ नहीं आ रहा है, तो अभी इसको फिक्स करेंगे। अभी ओके है। ओके, बैठ गया होगा इधर में। ऐसे टाइट करो थोड़ा सा। इधर देखो, अंदर पहले देखो ना, और रबड़ में ऐसे बैठा कि नहीं। यहाँ से देखो, कैमरा चालू करके देखो ना, लगा के। बैठा है, बैठा है, बैठा है। टाइट हो गया प्रॉपर। अभी धीरे धीरे अप डाउन करो। अप डाउन करो, अप करो, फुल अप करो, डाउन। प्रॉपरली अभी काम कर रहे हैं। देख सकते हैं अभी प्रॉपरली इसका फिटिंग हो चुका है। देख सकते हैं अभी पावर विंडो, फ्रंट लेफ्ट पावर विंडो अभी प्रॉपरली ओके है, स्मूथली काम कर रहा है, कोई एबनॉर्मल नॉइज नहीं आ रहा है। वन टच पे काम कर रहा है। तो वीडियो अगर अच्छा लगेगा, लाइक कमेंट एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।